अच्छा बच्चों, आज हम ना ए की दरमियानी आवाज पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? ए की दरमियानी आवाज। ठीक है, यानी हम जब कोई वर्ड बोलते हैं तो ए कौन सी आवाज देता है? ए कौन सी आवाज देता है दरमियान में? जैसे आप देखें, सी के बाद ए है, डी के बाद ए है, तमाम लेटर में ए क्या है? वो दरमियान में है। कहाँ है? दरमियान में है। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेटे, ए बी एब, ए बी एब, ए बी एब। अच्छा बेटे, अब जब ए और बी होगा तो हम इसे एब पढ़ेंगे। ठीक है, अब देखें बेटे, लास्ट में ये सारा क्या है? एब लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? एब लिखा हुआ है। हम क्या करेंगे? हम जो फर्स्ट लेटर है उसे उसके साथ फर्स्ट लेटर लगाएंगे और इसकी साउंड चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे? साउंड। ठीक है बेटे, ए बी एब, सी ए बी कैब, डी ए बी डैब, एफ ए बी फैब, एच ए बी हैब, जे ए बी जैब, के ए बी कैब, एल ए बी लैब, एम ए बी मैब, एन ए बी नैब, पी ए बी पैब, आर ए बी रैब, एस ए बी सैब, टी ए बी टैब, वी ए बी ए बी वैब, वाई ए बी जैब, वाई ए बी जैब, जेड ए बी जैब, जेड ए बी जैब। ए सी एक, ए सी एक, डी ए सी डैक, डी ए सी डैक, एफ ए सी फैक, एफ ए सी फैक, एच ए सी हैक, एच ए सी हैक, जे ए सी जैक, जे ए सी जैक, एल ए सी लैक, एल ए सी लैक, एम ए सी मैक, एम ए सी मैक, एन ए सी नैक,
N A C nag N A C nag P A C pack P A C pack R A C rack R A C rack S A C sack S A C sack T A C tack T A C tack V A C vac V A C vac Y A C yak Z A C zag Z A C zag A D add A D add B A D bad B A D bad C A D cad C A D cad D A D dad D A D dad F A D fad F A D fad G A D G A D gad G A D gad K A D cad K A D cad M A D mad M A D mad N A D nad M A D nad P A D pad P A D pad R A R A D red R A D red S A D sad S A D sad V A D vad V A D vad Y A D yad Y A D yad Z A D Z Z
A D Z। अच्छा बच्चा जी, अब मैं आप लोगों से ना कोई वर्ड पूछूंगा, ये देखने के लिए कि आप लोगों को तैयार हुआ है या नहीं हुआ, यानी आप लोगों को ये अल्फाज बोलने आते हैं या नहीं आते। तो बेटे आप लोगों ने ना हाथ खड़ा करना है। क्या करना है? हाथ खड़ा करना है, ठीक है। मैं बेटे जिसको बोलूंगा वही उसकी प्रोनाउंसिएशन करेगा, ठीक है बेटे। जिसको बोलूंगा वही वो अल्फाज पढ़ेगा, ठीक है बेटे। बात समझ आ रही है नहीं आ रही? अच्छा जी, ये वाला लफ्ज कौन बताएगा? हाथ खड़ा करना बेटे। सरफराज बेटे आप बताओ। वेल डन, क्लैपिंग करें बेटे। वर्ड क्या था? D A V, डैब। अच्छा बेटे, अब ये लफ्ज कौन पढ़ेगा? हाथ खड़ा करने हैं। ऐसा बेटे आप बताओ। वेल डन, क्लैपिंग करें बेटे। ये वर्ड क्या है बेटे? L A V, लैब। बेटे हमने क्या किया? ये हमारा वर्ड था एब। क्या था? एब। एब से पहले हमने एल लगाया। एल जो है वो लाम की आवाज दे रहा है, तो इस वजह से हमने वो इसको पढ़ा लैब। क्या पढ़ा? लैब। ये बेटे वर्ड जो है तमाम वर्ड, ये ऊपर वाला जो है हमारा वर्ड एब, एग, एड, इससे पहले हम एक लेटर लगाएंगे और इसकी साउंड क्या करेंगे बेटे? चेंज करेंगे या तब्दील करेंगे। बात समझ आ रही नहीं आ रही? अच्छा बेटे, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ए जी एग, ए जी एग। बी ए जी बैग, बी ए जी बैग, बी ए जी बैग, बी ए जी डैग, डी ए जी डैग, एफ ए जी फैग, एफ ए जी फैग, जी ए जी गैग, जी ए जी गैग, के ए जी कैग, के ए जी कैग, एम ए जी मैग, एम ए जी मैग, एन ए जी नैग, एन ए जी नैग, पी ए जी पैग, पी ए जी पैग। मुजम्मिल बेटे आप नहीं पढ़ रहे बेटे, जरा ऊंची आवाज में पढ़ें, ठीक है। पी ए जी पैग, आर ए जी रैग, आर ए जी रैग, एस ए जी सैग, एस ए जी सैग, बी ए जी वैग, बी ए जी
वैग, वाई ए जी, यैग, वाई ए जी, वैग, जेड ए जी, जैग, जेड ए जी, जैग, ए टी एट, ए टी एट, ए टी एट, बी ए टी, बैट, बी ए टी, बैट, एफ ए टी, फैट, एफ ए टी, फैट, डी ए टी, डैट, डी ए टी, डैट, एफ ए टी, फैट, जी ए टी, गैट, जी ए टी, गैट, सी ए टी, कैट, सी ए टी, कैट, एम ए टी।